हमें किसी से कोई बात नहीं करनी। दिव्या मैडम, मैं स्वाभाविक है कि दूसरा पहलू मैं आज आपको बताऊंगी। बल्कि एक परिवार की तरह थे, ये फिर से एक करने की उम्मीद नहीं आई। क्यों क्या होगा? सिर्फ पैसों के लालच के लिए। और मैं तो ये जानना चाहता हूँ, देवी हुकुम ने मेरे को ये नहीं भेजा। तुमको तो योगी परसों पहले देवी हुकुम ने जो भी किया, तुमने किया और किस वजह से किया। शादी के बाद